पानी पड़ रहा है, मत वीडियो ले जाता अंदर से ले शंकर बाबा। पूजा पाठ कर रहे लग रहा है, करने दो। नहीं वो बारिश हुआ ना, तो बारिश की देवता को पूजा कर रहा है। तो पीने के बाद चल बंद कर, गिर जाए, खराब हो जाएगा, पूरा पानी पड़ गया। वाटर प्रूफ नहीं है, 2 मेगापिक्सल से वीडियो हो जाएगा।